السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين وأصحابه الطاهرين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير آمنت بالله صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم رؤوف الرحيم عليه أفضل الصلاة والتسليم اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رسول رحمة مالك جنة شفیع امت سراپا جود و سخاوت باعث خیر و برکت صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں صلوا علی فإن صلاتکم تبلغنی حیث کنتم فرمایا کہ تم جہاں کہیں رہو وہی سے مجھ پر درود پڑھو تمہارا درود میری بارگاہ میں پہنچتا ہے بے خبر ہوں جو غلاموں سے وہ آقا کیا ہے بے خبر ہوں جو غلاموں سے وہ آقا کیا ہے مر نہ جائے جو آقا پہ وہ بندہ کیا ہے دور طیبہ سے جب بھی میں تڑپا کبھی ان کو حالات کی سب خبر ہو گئی ہم یہاں سے پکارے وہاں وہ سنے ہم یہاں سے پکارے وہاں وہ سنے مصطفیٰ کی سماعت پلاکوں سلام دور نزدیک کے سننے والے وہ کان کان لالے کرامت پلاکوں سلام میں قربان اس ادائے دستگیری پر میرے آقا مدد کو آ گئے جب بھی پکارا یا رسول اللہ آئیے نہایت ہی بادب ہو کر گنبد خضرا کا پرنور تصور اپنے ذہن و فکر میں بسا کر آنکھوں کو بند کر کے سروں کو جھکا کر نہایت ہی تعظیم و احترام کے ساتھ اپنے محبوب کریم علیہ السلام کی بارگاہ میں درود و سلام کا نذرانہ پیش کریں اللہم صل علی سیدنا و شفیعنا و نبینا و کریمنا و مولانا محمد بارک وسلم طور پہ رفعت لا مکانی کہاں طور پہ رفعت لا مکانی کہاں من رانی کہاں لن ترانی کہاں جس کا سایہ نہیں اس کا ثانی کہاں اس کا ایک معجزہ آج کی رات ہے آج کی رات سبحان اللہ محبوب و محب کی وصال اور ملاقات کی رات ہے واللہ اگر بصیرت کی نگاہ سے دیکھا جائے اور دل کی نگاہ سے اگر غور کیا جائے یہ جو معراج کی رات ہے یہ بہت ہی مقدس رات ہے جو شرف اللہ کی ساری خلق میں کسی کو نہ ملا اللہ نے کسی کو نہ دیا حضرت موسیٰ علیہ السلام طور پر جا کر 40 دن عبادت و ریاضت کر کے بار بار کہتے رہے رب ارنی انظر الی رب ارنی انظر الی 9 مرتبہ دعا کی اللہ رب العالمین نے ہر بار کہا موسیٰ لن ترانی تیرے بس کی بات نہیں ہے مجھے دیکھنے والی نگاہ کچھ اور ہے کہا وہ تیرے بس کی بات نہیں ہے بار بار ضد کر لیا محبوبوں والی ضد کیا مجھے دکھا دے مولا کہا کہ اگر دیکھنا چاہتا تو براہ راست
तो नहीं देख सकता, अलबत्ता उंजुर इलल जबल पहाड़ को देख, अगर देख सकता है तो देख ले। पहाड़ पर जब तजल्ली हल्की सी डाली अपनी जात की नहीं सिफात की, कुरान फरमाता है पहाड़ रेजा रेजा होकर के बिखर गया और फखर मूसा सही का मूसा बेहोश होकर के गिर पड़े। तूर पे रिफाते ला मकानी कहां, ला मका में जिन्हें देखना था उन्होंने देखा, वो तूर पे तो नहीं नसीब होगा ना। मन रानी कहां लन तरानी कहां, मन रानी कहता जिसने मुझे देख लिया वो ला मका की हसीन वादियों में मर रानी। महबूब ने रब को देखा और फिर यहां पर तो लन तरानी है ना, और जिसका साया नहीं उसका सानी कहां, उसका एक मोजजा आज की रात है। वाकयातन दिन झूम जाता है, जो शरफ अल्लाह ने अपनी मखलूक में किसी को ना दिया आज की शब वो अपने दीदार का शरफ है, दीदार का शरबत किसी को ना पिलाया, अपने महबूब करीम अलैहिस्सलाम को आज की रात हजारों हजार फरिश्तों के जुलूस में बुला करके शबे असरा का दूल्हा बनाकर सजा कर एहतमाम के साथ महबूब करीम को ला मका की हसीन वादियों की सैर कराई और अपने कुर्ब खास में बुलाकर अपना जरवा करा दिया, अपना दीदार कराया। अल्लाह बस आज की रात के सदके हमारी लाज रखे, महबूब व मुहिब की विसाल और मुलाकात की रात है। अल्लाह महबूब के दीदार खुदावंदी के सदके जन्नत में रब कायनात हमें भी अपना जलवा दिखा दे, क्योंकि हर जन्नती को जन्नत में अल्लाह पाक अपना दीदार कराएगा। अल्लाह आज की रात के सदके हमारी लाज रखे और बस हमारा खात्मा अल्लाह ईमान पर करे। आज की शबे मेराज की नूरानी महफिल में खुसूसियत के साथ, चूंकि मेराज का बयान तो बड़ा तफसील तलब है, सारी रात तो गुजर जाएगी लेकिन इसकी तफसीलात ख़त्म नहीं होंगी, खुसूसियत के साथ मेरे आका करीम अलैहिस्सलाम ने शबे मेराज जो मुशाहदात किए, अल्लाह पाक ने अपने महबूब को जो दिखाया और बिलखसूस गुनाहगारों मुजरिमों और नाफरमानों की जो सजाएं और अजाबात अल्लाह ने अपने महबूब को दिखाया, आज की रात हमें उसका तस्करा करना है अपनी नसीहत के लिए, अपनी इबरत के लिए, ताकि हमें पता चले कि हम किस जुर्म में गिरफ्तार हैं। ये तो मेरे महबूब की करम नवाजी है कि मेरे आका ने सब कुछ पहले ही बता दिया, ये गुनाह करोगे ये सजा मिलेगी, ये जुर्म करोगे ये सजा मिलेगी, ताकि मेरी उम्मत आज ही से बच जाए और उस गुनाह के करीब ना जाए। आज की रात हम वो सजाएं सुनकर अपनी जात पर गौर करेंगे, कहीं हम इन गुनाहों में किसी गुनाह में मुलव्वस तो नहीं है, कहीं हम इन जुर्मों में किसी जुर्म का इर्तिकाब तो नहीं कर रहे हैं कि कयामत के दिन हम भी उस गुनाह की सजा पाएं। और आज तौबा इस्तिग़फ़ार करने की खास रात है। मुकाशफतुल क़ुलूब इमाम ग़ज़ाली रहमतुल्लाह ताला ने लिखते हैं कि एक मरतबा अल्लाह के प्यारे हबीब अलैहिस्सलाम की बारगाह में हजरत सैयदना रूहुल अमीन जिब्रील अमीन तशरीफ़ लाए और आकर अर्ज करने लगे कि या रसूल अल्लाह, एक फरिश्ता है जो आसमानों पर रहता है और अल्लाह ने उसको ये शान और अजमत दी है कि वो फरिश्ता आसमान में तख्त पर बैठता है और उसके इर्द गिर्द 70,000 मलाइका रहते हैं। उस फरिश्ते की इर्द गिर्द, यानी वो आम फरिश्ता नहीं है बल्कि फरिश्तों का सरदार है, 70,000 मलाइका उसके इर्द गिर्द यख्दिमूनहु उसकी खिदमत पर मामूर हैं। और फिर अल्लाह ने उसको एक अजमत और भी दी है कि वो फरिश्ता जब भी सांस लेता है तो अल्लाह पाक हर सांस के बदले एक फरिश्ता पैदा फरमाता है,
जिब्रील अमीन उसकी अजमत बता रहे कि अल्लाह की बारगाह में मकबूलियत कितनी ज्यादा है। एक तो आसमान में रहना, दूसरा तख्त पर बैठे रहना, तीसरा 70,000 मलाइका उसके इर्द गिर्द उसकी खिदमत पर माबूर होना, और चौथा है कि जब भी वो कोई सांस देता है उसके हर सांस के बदले में अल्लाह पाक एक फरिश्ता पैदा फरमाता। कहा मैंने यह मंजर देखा, लेकिन या रसूल अल्लाह इस वक्त की जो उसकी पोजीशन है, इस वक्त जो उसकी सूरत हाल है, मैं अभी मैंने उसको देखा कोहे काफ में, एक पहाड़ है जबल काफ, और मैंने इस हाल में उसको देखा कि उसके सारे बाजू कटे हुए हैं और वो रो रहा है। तो मैं करीब गया और मैंने पूछा कि तू वही फरिश्ता तो है जो आसमान में इतनी शान और शौकत के साथ रहता था, आज ये हालत कैसी हो गई, जरा अपना वाकया बता। उस फरिश्ते ने कहा है, ए जिब्रील अमीन, एक मेरी बात मान लो, मेरी दरख्वास्त कबूल कर लो, तुम रब की बारगाह में बड़े मकबूल हो, अल्लाह की बारगाह में मेरी शफाअत कर दो, सिफारिश कर दो, अल्लाह रब्बुल आलमीन मुझे माफ कर दे, और अल्लाह मुझे पहले ही जो अजमत दी थी उसी अजमत पर कायम कर दे। जिब्रील अमीन ने कहा कि बता तेरा जुर्म क्या है, मां जुर्म का तूने कौन सा अमल किया कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तुझे इस हाल में पहुंचा दिया, आसमान से नीचे उतार दिया और तू रो रहा है। उस फरिश्ते ने कहा कि जब मेराज की रात थी, अल्लाह के प्यारे महबूब नबी आखिर जमान शबे असरा के दूल्हा इंतहाई शान और शौकत के साथ शबे मेराज आसमानों से गुजर रहे थे, तो अल्लाह के हबीब मेरे करीब से होकर गुजरे, लेकिन ये मेरी बदनसीबी महरूमी थी, मैं उनकी ताजीम के लिए खड़ा ना हो सका। जितने मलाइका थे महबूब कायनात जब गुजरते गए, सारे मलाइका दस्त बस्ता मुस्तफा की ताजीम के लिए खड़े हो गए, ये मेरी बदनसीबी थी, बदनसीबी, मैं उनकी अदब और ताजीम के लिए खड़ा ना हो सका। बस यही गुस्ताखी हुई जो मुस्तफा करीम के ताजीम के खातिर खड़ा ना हुआ, इतनी अजमत थी मेरी, 70,000 मलाइका रब ने मेरी खिदमत पर मामूर कर दिया था, अल्लाह ने मेरी सारी अजमतें छीन ली, मेरे पर को तोड़ दिया, और अल्लाह ने आसमान से और उस तख्त से नीचे उतार कर कुएं काफ पे भेज दिया, अल्लाह ने मुझे ये सजा दी। बताओ प्यारे, जो मुस्तफा की अजमत का इनकार करे, महबूब की ताजीम से जो पीछे रह जाए, अगर जो फरिश्ता ही क्यों ना हो, अगर जो आसमानों पर बसता ही क्यों ना हो, अगर जो हजारों मलाइका उसकी खिदमत पर क्यों ना हो, अगर जो वो सांस ले तो हर सांस के बदले फरिश्ता पैदा किया जाता ही क्यों ना हो, अगर जो कितनी अजमतें हों, लेकिन मुस्तफा की ताजीम अगर उसके पास नहीं, अल्लाह रब्बुल आलमीन उसे कबूल नहीं करता। अल्लाह ने मुझे ये सजा दी है, मेरे सारे पर छीन लिए, मेरी अजमतें सब ले ली और मुझे यहां पर भेज दिया। ए जिब्रील, मेरी एक दरख्वास्त कबूल कर लो, जाओ रब की बारगाह में मेरे लिए सिफारिश कर दो, अल्लाह मुझे माफ कर दे, ये मेरा जुर्म है। जिब्रील अमीन को रहम आ गया, कहते हैं कि या रसूल अल्लाह मैं फिर रब की बारगाह में आजजी इंकिसारी के साथ गया और अल्लाह के हुजूर सर बसजूद हो गया और रब्बुल आलमीन से कहने लगा, मेरे मालिक वो तेरा ही तो फरिश्ता है, तू उसकी बेअदबी उसके जुर्म को माफ कर दे, उसने दरख्वास्त पेश की है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि जिब्रील, मैं तेरी सिफारिश पर उसको माफ तो कर दूंगा, लेकिन शर्त है, वकुल लहु हत्ता युसल्ली अला मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिब्रील जाओ उससे कह दो मेरे मुस्तफा की बारगाह में कसरत के साथ दुरूद पढ़े, अगर मेरे हबीब की बारगाह में कसरत के साथ दुरूद पढ़ेगा उसके जुर्म को माफ कर दूंगा, उसके गुनाह को माफ कर दूंगा और उसे बहाल कर दूंगा। जिब्रील अमीन कहते हैं कि या रसूलल्लाह, मैं गया उसके पास रब का पैगाम लेकर और उसको सुनाया कि रब ने तेरी खता माफ तो कर दी है, लेकिन जरूरी है कि इस
इस जुर्म के कफारे के लिए तो महबूब की बारगाह में कसरत के साथ दुरूद व सलाम पढ़। दुरूद व सलाम तो ये भी फरिश्तों का वजीफा है। इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लून अलन नबी, अल्लाह का भी वजीफा है, फरिश्तों का भी वजीफा है। लेकिन ये जो रब्बे कायनात ने फरमाया जाकर कह दो दुरूद पढ़े, ये उस जुर्म के कफारे के लिए बतौर खास था, बतौर खास था। उस फरिश्ते ने दुरूद पढ़ा, जिब्रील अमीन कहते हैं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उसके बाजू उगा दिए, उसके पर लगा दिए और उसे वही इज्जत वाली मसनद पर ले जाकर के बिठा दिए। तो क्या पता चला कि मुस्तफा करीम की ताजीम और अदब ये हर शय की बुनियाद है, हर शय की बुनियाद है। और हुजूर पर दुरूद और सलाम पढ़ना हर बिगड़ी हुई चीज बन जाती है, हर बिगड़ी हुई चीज क्या होती है, बन जाती है। सरकार आला हजरत इमाम अहले सुन्नत अशा इमाम मोहम्मद रजा खान अली रहमतुर रहमान फरमाते हैं कि साबित हुआ कि जुमला फराइज फुरू है, यानी तमाम फराइज तमाम इबादतें ये शाखें हैं, असल वसूल बंदगी उस ताजवर की है। असल में गुलामी बंदगी, हुजूर की दर की नौकरी, वफादारी ये असल बुनियादी चीज है, ये जड़ है। अगर जड़ होगी तो शाखें सलामत और हरी भरी रहेंगी, जड़ कट जाएगी तो शाखें भी सूख करके वीरान हो जाएंगी। तो प्यारे हुजूर की बारगाह में दुरूद सलाम पढ़ने से हर बिगड़ी बन जाती है। लिहाजा हमें चाहिए कि हम भी अपनी बिगड़ी को अल्लाह की बारगाह में बनाने के लिए हमारी भी बिगड़ियां बन जाएं, मुस्तफा करीम की बारगाह में कसरत के साथ दुरूद पढ़ा करें और कसरत के साथ सलाम पढ़ा करें। आइए एक बार और मोहब्बत के साथ दुरूद पाक पढ़ लें। करीमना मौलाना मुहम्मदिन मुबारक वसल्लम। आज की शब शबे असरा के दूल्हा कौनैन के शहंशाह मुस्तफा दान रहमत इंतहाई शान व शौकत के साथ रब्बे कायनात की मुलाकात और रब्बे दीदार के लिए गए। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपने महबूबे करीम को जो अपनी बारगाह में बुलाया अपने कुर्ब खास में, तो बहुत ज्यादा एहतमाम किया। एक अलग तफसील है इसकी। अल्लाह पाक ने बेशुमार चीजें अपने महबूब को उस रात दिखाई जो उम्मत के लिए आइंदा पेश आने वाली थी, जो कयामत के बाद पेश आने वाली थी, वो तमाम चीजें अल्लाह ने अपने महबूब को दिखा दिया, तमाम चीजों का मुशाहदा करा दिया। मेराज की शब मेरे आकाए करीम ने जहां आसमानों के सैर की, अर्श आजम की सैर की, सिदरत मुंतहा की सैर की और ला मका की सैर की, वहीं पर अल्लाह के हबीब ने जन्नत की भी सैर की। और वहीं पर मेराज की रात मेरे आकाए करीम ने जहन्नम का भी मुशाहदा किया। हुजूर नबी के करीम सलाम खुद फरमाते हैं कि शबे मेराज मैंने देखा जहन्नम के दारोगा हजरत मालिक सलाम इंतहाई खौफनाक शक्ल सूरत में। हुजूर फरमाते मैंने देखा उनकी शक्ल इंतहाई खौफनाक, इंतहाई हैबतनाक और इंतहाई डरावनी है। जिब्रील अमीन ने अर्ज किया कि या रसूलल्लाह ये मलकुल मौत, ये मालिक जहन्नम, जहन्नम के दारोगा हजरत मालिक अलैहिस्सलाम है। जब से अल्लाह ने इन्हें पैदा किया और जहन्नम का मुतवल्ली बनाया, हर लम्हा इनका गजब अल्लाह के दुश्मनों पर बढ़ता रहता है। और जब से अल्लाह ने इन्हें और हजरत मलकुल मौत को पैदा किया, ये कभी हंसते नहीं। मेरे आका फरमाते हैं मैंने दरोगे जहन्नम हजरत मालिक से कहा कि ऐ मालिक तुम मुझे जहन्नम का मुशाहदा कराओ, जहन्नम में क्या चीजें हैं मैं देखना चाहता हूँ। हजरत मालिक कहते हैं कि या रसूलल्लाह मुझे इसका इख्तियार नहीं है। गैब से आवाज आई, रब्बे कायनात ने फरमाया कि ऐ मालिक मेरे महबूब के हुक्म की मुखालफत न करना, मेरे मुस्तफा जो कहते हैं वही करना। जब यह आवाज सुना हजरत मालिक ने जहन्नम के सारे पर्दे हटा दिए। अब प्यारे देखो जला लरजने की बात है, मेरे आका ने किन किन चीजों का मुशाहदा किया। जब जहन्नम के सारे पर्दे हट गए, अल्लाह के महबूब फरमाते हैं फिर मैंने क्या देखा जहन्नम में कि जहन्नम इंतहाई सख्त अल्लाह के गजब से भड़क रही है।
जहन्नम की आग इंतहाई काली काली है, खौफनाक हैबतनाक होनाक इंतहाई गर्म है। जिब्रील अमीन कहने लगे कि या रसूल अल्लाह ये जहन्नम की आग है, ये तो इंतहाई सिया है, लेकिन दुनिया की आग रोशन है, क्योंकि दुनिया की आग को बहरे कुदरत में 70 मर्तबा डुबोया गया तब जाकर ये रोशन हुई और ठंडी हुई। अगर ऐसा ना किया जाता तो कोई भी दुनिया की आग से फायदा ना उठाता। ये तो 70 मर्तबा बहरे कुदरत में, इन कुदरत के समुंदर में इसको गोता लगाया गया तब जा करके इस आग से इंसान फायदा उठाता। मेरे आका फरमाते हैं, जब मैंने जहन्नम का मुशाहदा किया मैंने क्या देखा, जहन्नम इंतहाई गजबनाक इंतहाई सख्त है। हुजूर फरमाते मैंने देखा जहन्नम में 70,000 समुंदर पीप के हैं, 70,000 समुंदर कोल तार के हैं, 70,000 समुंदर मेरे आका फरमाते हैं पिघलाए हुए शीशे के हैं, और हुजूर फरमाते हैं इसी तरीके से 70,000 समुंदर आग के हैं, आग 70,000 समुंदर अंधेरों के हैं। फरमाया कि हर समुंदर के किनारे 70,000 आग के शहर आबाद, और हर शहर में 1,000,000 महल हैं, और हर महल में 70,000 कश्तियां हैं, और हर कश्ती में 70,000 आग के संदूक हैं, और हर संदूक में हुजूर फरमाते 70,000 किस्म का अजाब है। इतना सख्त है जहन्नम की सजा, इतनी सख्त है, इतनी सख्त है। हुजूर फरमाते हैं मैंने जहन्नम में एक मंजर ये भी देखा कि जहन्नम में जो जानवर थे खजूर के दरख्त की तरह लंबे लंबे सांप थे, खच्चर की तरह बिच्छू थे। और जहन्नम में एक मंजर मैंने ये भी देखा कि 70,000 ठंडे कुएं हैं जो इंतहाई सर्द है, बतौर अजाब बनाया गया है। फरमाया कि मैंने जहन्नम में ज्यादातर औरतों को देखा, कुछ रोने वाली औरतों को देखा जो चीखों पुकार कर रही हैं, चिल्ला रही हैं, आंसू बहा रही हैं, लेकिन उनकी पुकार सुनने वाला कोई नहीं। मेरे आका फरमाते हैं वो औरतें चीख रही थी चिल्ला रही थी लेकिन उनकी पुकार सुनने वाला, उनकी आहो बुका पर कान धरने वाला कोई ना था। जिब्रील अमीन ने कहा कि या रसूल अल्लाह ये वो औरतें हैं जो अपने शौहरों को छोड़कर दूसरों के पास बन सवर करके जाया करती थी। अल्लाह पर फिर हुजूर फरमाते हैं मैंने जहन्नम में एक मंजर ये भी देखा कि कुछ औरतें हैं जिनकी जबानें लटक रही हैं, और इनकी जबानें इनके सीने पर आ गई हैं। जिब्रील अमीन ने कहा कि या रसूलल्लाह ये वो औरतें हैं जो अपने शोहरों से बिला वजह तलाक का मुतालबा किया करती थी। आज सिर्फ हमारा उनवान वही है कि शबे मेराज मुजरिमों की इबरतनाक सजाएं हैं। अब मैं देख बताता हूं, चंद चीदा चीदा बताता हूं कि जो गुनाह हमारे माशरे में ज्यादा राइज है, ज्यादा किए जाते जिसमें अक्सर लोग मुलव्विस हैं, उनकी सजाएं मैं पेश करता हूं। दिल के कानों के साथ सुने कि जहन्नम की जो सजा है वो नाकियां वो आपने सुन लिया, कितना खतरनाक है जहन्नम की सजा। हजारों हजार आग के शहर हैं, आग के महल हैं, आग की कश्तियां हैं, आग के समुंदर हैं, जहन्नम की आग सिया है सिया। जिब्रील अमीन हुजूर की बारगाह में हाजिर भी, मेरे आका ने फरमाया कि जिब्रील जरा जहन्नम की आग का तस्करा सुनाओ। जिब्रील अमीन कहते हैं या रसूलल्लाह जहन्नम को 1,000 बरस तक दहकाया गया, यहां तक कि उसकी आग सुर्ख हो गई, फिर 1,000 बरस तक और उसको दहकाया गया, यहां तक कि उसकी आग सफेद हो गई, फिर 1,000 बरस और दहकाया गया, या रसूलल्लाह यहां तक कि उसकी आग सियाह हो गई, अब बिल्कुल काली है, जहन्नम में रोशनी का नामो निशान नहीं है। ये जहन्नम का अजाब और जहन्नम की आग सुनकर अल्लाह के महबूब जारो कतार रोने लगे, सरकार की चश्माने गरम से आंसू बरसने लगे, हुजूर को रोता देखकर जिब्रील अमीन भी रोने लगे, जिब्रील अमीन भी रोने लगे। ये अल्लाह के महबूब है, जहन्नम का तस्करा सुनकर खौफ ज़दा हो जाते हैं।
आंसू बहाने लगते हैं। मुसलमानों आज तो हम गुनाह में मुलव्विस हैं और उन्हीं गुनाहों की सजाएं मेरे आका ने बताया। ये तो हुजूर की करम नवाजी है कि सरकार ने हमें पहले बता दिया ताकि मेरी उम्मत इस चीज को सुन करके इन गुनाहों से, इन जुर्मों से, इन खताओं से बचने की कोशिश करे और बच करके अपनी जिंदगी गुजारे ताकि जहन्नम के हकदार ना बने। अब वो सजाएं सुने जो मेरे आका ने शबे मेराज मुजरिमीन की सजाओं का मुशाहदा किया। सबसे पहले नमाज, ये मुसलमानों की मेराज है। मेरे आका की मेराज रब का दीदार करना है। मेरे हुजूर की मेराज क्या है? अल्लाह रब्बुल आलमीन का दीदार करना। मेरे आका ने मेराज किया, अल्लाह के रसूल ने अपने गुलामों को महरूम ना किया मेराज से। जब मैंने मेराज कर लिया तो मेरी उम्मत भी मेराज करे। हुजूर ने फरमा दिया अस्सलातु मिराजुल मोमिनीन। मेरे गुलामों अगर तुम अपनी मेराज चाहते हो तो तुम्हारी मेराज नमाज में रखी है। चूंकि जब बंदा नमाज पढ़ता है अल्लाह के जलवों का मुशाहदा करता है, रब की तजल्लियात का देखना तो ही तो मेराज है। मूसा अलैहिस्सलाम कुहे तूर पर गए, रब्बे कायनात की तजल्लियात का मुशाहदा किया, ये उनकी मेराज हुई, ये उनकी मेराज हुई। मलकूतुस समावात वल अर्द का मुशाहदा करना इब्राहिम खलीलुल्लाह की मेराज है। लेकिन उम्मत की मेराज क्या है? हुजूर की उम्मत की मेराज, हुजूर की उम्मत की मेराज नमाज पढ़ना है। क्योंकि बंदा जब नमाज में जाता है अपने रब कायनात से सरगोशी करता है, अपने रब से राजो नियाज की बातें करता है, सजदे में जाता है, सबसे ज्यादा अल्लाह के कुर्ब में आता है। हजरत मौलाए कायनात से किसी ने पूछा, अली जरा ये बताओ जिस रब को तुम मानते हो क्या तुमने उस रब को कभी देखा भी है? मौलाए कायनात कहते हैं तुम कभी की बात करते हो, अरे जब मैं सजदे में जाता हूँ उस वक्त तक अपने सर को सजदे से उठाता नहीं हूँ जब तक कि रब कायनात का मुशाहदा नहीं कर लेता हूँ। मैं तो हर बार अपने रब को देखता हूँ, जब तक सजदे में अपने रब कायनात की तजल्लियात अनवार का दीदार नहीं कर लेता हूँ उस वक्त अपने सर सजदे से नहीं उठाता हूँ। रब का दीदार करना, उसकी तजल्लियात का दीदार करना, यही तो बंदे की मेराज है। हुजूर ने फरमाया सलातो मेराजुल मोमिनीन। और आज की शब का सबसे बड़ा तोहफा नमाज, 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 ये तुम्हारी मेराज है। आज हम अपनी मेराज नहीं चाहते, मेराज से दूर भागना चाहते, क्योंकि नमाज से दूर भागना मेराज से दूर भागना है। लोगों कितनी बड़ी शरफ, कितनी बड़ी सादत मंदी, कितनी बड़ी रहमत है तुम्हारे लिए कि जो मुस्तफा ने उस नमाज जैसी अजीम शय को तुम्हारी मेराज बना दिया। आज तुम उसी नमाज को छोड़कर किधर जाते हो? अजान होती है मस्जिद से, अल्लाह के घर से अल्लाह के मुनादी की आवाज आती है, आओ अल्लाह के बंदो अपनी मेराज कर लो, रब्बे कायनात की तजल्लियात का मुशाहदा कर लो। लेकिन हमारा हाल क्या होता है? हमारा हाल ये होता है हम अपने काम में लगे होते हैं, हम बातों में दोस्तों के साथ मशगूल होते हैं, अपने बीबी बच्चों के साथ होते हैं, मोबाइल फोन में लगे होते हैं, शादी ब्याह के फंक्शन में होते हैं, दावतें खाने में लगे होते हैं, दीगर मसरूफियात में लहव लईब में मशगूल होते हैं, कारोबार में लगे होते हैं, अपने दुकान में और बिजनेस में लगे होते हैं। लेकिन अल्लाह के घर की तरफ से आने वाली आजान का हम जवाब नहीं देते। कितनी बड़ी बदनसीबी मुसलमानों, कितनी बड़ी महरूमी, ये तुम्हारी मेराज है। मेरे आका फरमाते हैं कि शबे मेराज, शबे मेराज, और ये रवायत में सुनाने जा रहा हूँ, ये मजमाउ ज़वाइद किताबुल ईमान की रवायत है। हुजूर फरमाते हैं कि शबे मेराज मैंने एक मंजर देखा और मंजर ये था कि देखा कि कुछ लोग हैं जिनके सर भारी पत्थरों से कुचले जा रहे हैं, उनका सर पर मारा जाता और पत्थर उठाया जाता, इतनी देर में उनका सर फिर दुरुस्त हो जाता, फिर मारा जाता तो वो सर कुचल जाता, फिर जब पत्थर उठाता वो फरिश्ता वो फिर सर दुरुस्त हो जाता। इसी तरह जिनके सर भारी पत्थरों से कुचले जा रहे थे, बताओ जरा कितनी तकलीफ होती होगी। आज एक मामूली सी सर में दर्द हो जाती है, बंदा चीख जाता है और उस सर के दर्द मिटाने के लिए डॉक्टरों के पास चेकिंग करवाता, क्या कुछ नहीं करता ताकि सर के दर्द खत्म हो जाए।
प्यारे यहां तो तुम दवा लेकर के कुछ इलाज करके अपने सर की मामूली दर्द को तो खत्म कर सकते हो, लेकिन अगर नमाज में सुस्ती करने की वजह से उस मकाम पर अल्लाह नाराज हो गया और ये सजा हमें दी जाएगी अगर, तो बताओ हम क्या इलाज करेंगे, उस वक्त हम उसकी उससे बचने की क्या तदाबीर कर सकते हैं। उस वक्त फिर हमारे पास कोई गुंजाइश ना रहेगी, ना कोई उजुर रहेगा। हुजूर फरमाते मैंने देखा कि कुछ लोगों के सर भारी पत्थरों से कुचले जा रहे थे। मैंने कहा जिब्रील अमीन ये कौन है, इनका जुर्म क्या है? जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम ने कहा या रसूलल्लाह हा उलाइल लदीना तसाक़लत रूसु मानिस सलातिल मक्तूबा, ये वो बदनसीब लोग हैं जिनके सर फर्ज नमाजों से भारी हो जाते थे। सब कुछ करने के लिए तैयार थे लेकिन जब नमाज का वक्त आता तो इनके सर भारी हो जाते और ये नमाज के लिए हाजिर नहीं होते थे, ये नमाज नहीं पढ़ते थे। बताओ मुसलमानों गौर करो गौर, आज कितने लोग बेनमाजी हैं, जान बूझ कर नमाजें कजा कर रहे हैं, जान बूझ कर नमाजें छोड़ रहे हैं। क्या ये सजा हम बर्दाश्त कर सकते हैं? खुदा की कसम हम क्या कोई नहीं बर्दाश्त कर सकता। तो फिर अगर बर्दाश्त नहीं कर सकते तो आज वक्त है नमाज कजा करने, सच्ची तौबा कर लो और जिंदगी भर के लिए अहद कर लो कि कुछ भी हो जाएगा, कितनी बड़ी इमरजेंसी क्यों ना आ जाए, लेकिन कोई नमाज हमारी जिंदगी में हत्ता की जमात भी इंशाअल्लाह कजा ना हो। आज की शब का ये खास तोहफा है। और क्या चीजें पता है तुम्हें, ये तोहफा क्या है पता है? ये तोहफा रब कायनात का है प्यारे, महबूब हकीकी का तोहफा है। रब ने कितनी मोहब्बत के साथ हमें अपने महबूब के हाथों से भेजाया, महबूब के हाथों से भेजाया, एक महबूब का तोहफा महबूब के हाथों से हमारे पास आया है। बताओ तुम्हारा दोस्त अगर बाहर से कोई तोहफा भेजे तुम्हारे लिए, उसको तुम रद्द कर दोगे? बताओ उसको तुम कबूल नहीं करोगे? उसको तो बड़ी मोहब्बत के साथ सीने से लगा करके चूम करके रखोगे प्यारे, उसके उसको देखोगे खुश होगे। तो क्या वजह है? रब्बे कायनात तुम्हारे महबूबे हकीकी ने तुम्हारे लिए जो तोहफा भेजा है कितना अजीम तोहफा है। हमारे बुजुर्गों ने फरमाया है, शायद हजरत निजामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि अगर अल्लाह रब्बुल आलमीन अपने बंदों को नमाज ना देता तो आशिकों के दिल फट जाते, अल्लाह की मोहब्बत में फट जाते आशिकों के दिल। ये तो नमाज है कि अल्लाह का बंदा, अल्लाह का आशिक, अल्लाह का मुहिब नमाज में जा करके कुछ अपने दिल को तस्कीन देता है, रब्बे कायनात के जर्बों का मुशाहदा करके अपने दिल को, इस धड़कते हुए दिल को अब बंदा जो है सुकून देता है। ये नमाज तुम्हारे रब का तोहफा है, हम क्यों नहीं कबूल करते? हम क्यों नहीं कबूल करते? आप कबूल करें तोहफा, उसको मोहब्बत के साथ प्यार के साथ कबूल किया जाता है, ठुकराया नहीं जाता, रद्द नहीं किया जाता है। तो आपने सुना कि ये जो नमाज जान बूझ कर छोड़ देते कितनी सख्त तरीन सजा, ये तो आखिरत की है, ये आखिरत की सजा है, जहन्नम की सजा है। रिवायत में आता है, अज्जवाजी में लिखा है कि जो बेनमाजी होता है नमाज नहीं पढ़ता उसको कब्र में तीन सजा दी जाती है, जिसमें से एक सजा यह है उसकी कब्र में आग भड़का दी जाती है, आग उसके कब्र में भारी अजदहा मुसल्लत कर दिया जाता है जो उसको डसता है, और जब डसेगा 70 गज जमीन में धस जाएगा, और उसकी कब्र में आग भड़का दी जाती है और उसकी कब्र उसको दबाती है इस तरह उसकी पसलियां इधर से उधर और उधर से इधर हो जाती है। बेनमाजी तेरी शामत आएगी, कब्र की दीवार बस मिल जाएगी, बेनमाजी तेरी शामत आएगी, कब्र की दीवार बस मिल जाएगी, तोड़ देगी कब्र तेरी पसलियां, दोनों हाथों की मिली जो उंगलियां, कब्र में मस्जिद उतरनी है जरूर, जैसी करनी वैसी भरनी है जरूर, कर ले तौबा रब की रहमत है बड़ी, है सजा वरना कयामत की कड़ी, जगह जी लगाने की दुनिया नहीं है, ये इबरत की जा है तमाशा नहीं है। मुसलमानों खुदारा अपने इस नाजुक जिस्म पर रहम खाओ। आज गर्मियों का मौसम है ना, अब देखिए एसी का इंतजाम होना शुरू हो गया,
मामूली गर्मी है, हम बर्दाश्त नहीं कर सकते। अपने घर में एसी लगा लेते हैं, गाड़ी भी एसी लगा देते हैं, अपनी दुकान पर एसी लगा देते हैं। ठीक है, आप यहाँ गर्मी से बचने के लिए एसी लगा लो, जबकि यहाँ की कितनी भी खतरनाक गर्मी क्यों ना हो, किसी तरह बर्दाश्त हो जाती है। बेशुमार लोग हैं जो धूप में काम करते हैं लेकिन गर्मी बर्दाश्त कर लेते हैं। बताओ, अगर नमाज न पढ़ने की वजह से बेनमाजियों तुम्हारे कब्र में आग भड़का दी गई, वहां पर कौन सी एसी लगाओगे? तुमने यहाँ एसी का इंतजाम तो कर लिया, अपने कब्र में एसी का क्या इंतजाम किया? जरा गौर तो करो, ये वादा है। अगर अल्लाह नाराज हो गया एक वक्त की जमात छोड़ने की बिना पर, नमाज छोड़ने की बिना पर, और रब्बे कायनात ने तुम्हारे कब्र में आग भड़का दी आग, तो वहां कौन सी एसी लगाओगे? आज मामूली गर्मी से बर्दाश्त नहीं। बताओ, कब्र की गर्मी बर्दाश्त हो सकती है? वहां तो कोई हवा जाने के लिए सांस भी ना रहेगी, क्योंकि सुराख भी मामूली भी ना रहेगा कि जो बाहर की ठंडी हवाएं आए। सलमान, अगर कब्र को ठंडी करना चाहते हो, आखिरत में अल्लाह के कहर और नाराजगी से बचना चाहते हो, तौबा कर लो। तौबा, आज तौबा इस्तगफार की रात है। जितने मुसलमान बैठे हैं, सुस्ती ना करो, अब वक्त नहीं है, अब वक्त नहीं है कि बाद में शुरू कर लेंगे, क्योंकि लोग टाइम देते हैं ना, अगर समझाया जाए तो कोई बात नहीं भाई, अगले जुमा से शुरू कर देंगे, फिर फला तारीख से शुरू कर देंगे। अब रमजान आने वाला है, चलो रमजान आएगा तो अब रमजान से शुरू करेंगे तो हमेशा पढ़ते रहेंगे। ये टाइम देते हैं, कौन टाइम देता पता? ये वो शख्स टाइम देता है जिसके बस में एक सांस भी नहीं है, एक लम्हा जिसके इख्तियार में नहीं है, ये वो टाइम देता है कि रमजान को शुरू करेंगे तो जुमा को शुरू करेंगे, फला तारीख को शुरू करेंगे, फला दिन शुरू करेंगे। प्यारे, तुझे गारंटी है कि फला दिन आएगा, जुमा आएगा? कोई गारंटी नहीं है। हो सकता है जुमा आने से पहले पहले तू कब्र की सीढ़ी से उतर जाए और कब्र में आग भड़का दी जाए। आज जितने मुसलमान यहाँ बैठे हैं, नमाज हमारा मौजू नहीं है वरना तफसील के साथ बताता, लेकिन बात आई है, मैं अर्ज कर दे रहा हूँ। आज जितने मुसलमान बैठे हैं, नमाज कजा करने सच्ची पक्की अल्लाह के बारगाह में तौबा करें और हमेशा के लिए पाबंदी के साथ बाजमात नमाज पढ़ने का अहद करें। अब वादा करने का वक्त ना रहा, अब अमल करने का वक्त आ गया है। जिंदगी बहुत कम है, बहुत कम, एक एक दिन हमारे जिंदगी से घटता जा रहा है, बहुत कम जिंदगी है, कब पढ़ेंगे? कर जवानी में इबादत काहली अच्छी नहीं, जब बुढ़ापा आएगा तो बात कुछ बनती नहीं। जवानों, तुम्हारे लिए पैगाम, जवानी की इबादत अल्लाह को बहुत पसंद है, कर ले, उसको राजी कर ले, तौबा कर ले और अपनी जमीन नियाज को अल्लाह के हुजूर झुकाना सीखे। आगे चले, शबे मेराज अज़वाजिर किताब नफकात में ये रिवायत लिखी है कि शबे मेराज मेरे आका सलाम ने दोजख में ऐसे लोगों को भी देखा जो आग की शाखों से लटक रहे थे, आग की शाख उसी को पकड़ कर लटके हुए थे, ये सजा उन्हें दी जा रही थी। यानी ये जो कुछ कयामत के बाद होने वाला है, मिसाली सूरत में मेरे आका को शबे मेराज रब ने दिखा दिया, किस लिए? ताकि मुस्तफा देखकर ये सजाएं जाएं और अपनी उम्मत को बता दे, ताकि मेरे महबूब की उम्मत इन गुनाहों से बाज रहे और उन्हें ये सजा ना मिले। यानी अल्लाह की करम नवाजी देखो, मुस्तफा की रहमत देखो, मेरे आका ने सब कुछ बता दिया, फिर भी हम मानने के लिए तैयार नहीं है, कबूल करने के लिए तैयार नहीं। मुसलमानों, कबूल कर लो, आज कबूल कर लो। आका फरमाते, देखा कुछ लोगों को कि आग की शाख से लटके हुए हैं। जिब्रील अमीन ने कहा कि या रसूलल्लाह, ये वो बदनसीब लोग हैं जो दुनिया में अपने वालिदैन को गालियां देते थे और अपने वालिदैन की नाफरमानियां करते थे। आज कितने जवान हैं, कितने जवान हैं, वालिदैन के पास टाइम नहीं देते। कितने जवान हैं, अपने बीवी बच्चों की बात तो मानने के लिए तैयार हैं लेकिन वालिदैन की बात नहीं मानते। बूढ़े बाप, बूढ़ी माँ, दोस्तों के पास चार चार घंटे बैठने के लिए तुम्हारे पास टाइम है। तुम्हारी माँ, तुम्हारा बाप तरसता है कि मेरा बेटा आए, दो चार मोहब्बत और प्यार की बातें करे, 10 मिनट तुम उसके पास बैठने के लिए तैयार नहीं हो।
जवानों, जिस माँ बाप ने तुम्हारे पीछे कितनी मेहनत की है, कितनी तकलीफें उठाई है, जरा अपने माजी को पलट कर देखो तो सही, जरा अपने बचपने पर गौर करो, जब तुम खा भी नहीं सकते थे, चल भी नहीं सकते थे, पेशाब भी नहीं कर सकते थे उठ करके, उस वक्त तुम्हारे माँ बाप ने सहारा दिया है, और आज तुम बड़े होकर, जवान होकर के माँ बाप के सामने जवाब देते हो, उन्हें गालियां देते हो, उनकी तोहीन करते हो, आज उन्हीं की तुम देखभाल नहीं करते हो, दोस्तों पर तुम सैकड़ों रुपए उड़ाते हो, माँ बाप के लिए दवा लाना है, खर्च लाना है, कुछ सामान लाना है, तुम्हारे जेब में पैसे नहीं होते, यही माँ बाप है जो जिन्होंने तुम्हें आज इस लायक बनाया है कि तुम कोई कारोबार कर लेते हो, तुम कोई बिजनेस कर सकते हो, कोई दुकान कर सकते हो, पैसे कमाते हो, कि माँ बाप का सदका है। जबकि कुरान ने फरमाया फला तकुल लहुमा उफ्फिन वला तनहरहुमा वकुल लहुमा कौलन करीमा। अल्लाह पाक फरमाता है कि लोगो तुम अपने माँ बाप को उफ तक ना कहो, यानी ऐसा कलमा कभी कहो ना जिनसे उन्हें जर्रा बराबर भी तकलीफ हो, और हमेशा उनसे नरमी मोहब्बत और प्यार की बात किया करो। शोबुल ईमान की रिवायत है, हजरत सैयदना सिद्दीक अकबर रिवायत करते हैं, मेरे आका अलैहि सलाम ने फरमाया हर गुनाह को अल्लाह ताला जिसके लिए चाहता है बख्श देता है, मगर वालिदैन की नाफरमानी और ईज़ा रसानी को अल्लाह ताला नहीं बख्शता, बल्कि ऐसा करने वाले को इसके मरने से पहले पहले दुनिया ही में सजा अता फरमा देता। माँ बाप का नाफरमान दुनिया में जलील व ख्वार होकर मरता। उलमा फरमाते हैं एक गुनाह ऐसा है जिसकी सजा कयामत में तो मिलना ही मिलना है, अल्लाह ताला दुनिया में जरूर दे देता है, उसकी सजा जरूर देता है, वालिदैन की नाफरमानी। और फरमाया एक नेकी ऐसी है जिसकी जजा, जिसका सवाब कयामत में तो मिलना ही मिलना है, लेकिन अल्लाह ताला दुनिया में भी उस नेकी का अजर अता फरमा देता है, उसका बदला दे देता है। फरमाया वो नेकी वालिदैन के साथ भलाई करना, कितना जल्द अल्लाह रब्बुल आलमीन अता फरमा देता। काश हमें अपने वालिदैन का अदब नसीब हो जाए, ताजीम नसीब हो जाए, जिनके वालिदैन बाहयात है वो अपने मुकद्दर पर फख्र करे, उनकी लंबी उम्र की दुआएं मांगे, अल्लाह ने सलामत रखा है, तुम्हारे पास रहमत उतरने की खजाना है, खजाना है तुम्हारे पास, जितना दिन उनकी जिंदगी के हैं दिल खोल कर खिदमत कर लो, उनसे दुआएं ले लो, उनसे राज उनको राजी कर लो, क्योंकि उनके दिल से दुआ निकलेगी तो बराह रास्त अर्श आजम से जाकर के टकराएगी, और वालिदैन के दिल से निकली हुई दुआ अल्लाह रद्द नहीं करता। वालिदैन की नाफरमानी छोड़ दे, छोड़ दे, और वालिदैन की फरमाबरदार बन जाए, कर लेता हूं, दिल दुखाना छोड़ दे माँ बाप का, वरना है इसमें खसारा आपका, कर ले तौबा, रब की रहमत है बड़ी, है सजा वरना जहन्नम की कड़ी। आगे चले जिनाकारों बदकारों के आजाब। तफसीर तबरी में सूरह इसरा आयत नंबर 1 के तहत लिखा है कि शबे मेराज मेरे आका अलैहिस्सलाम का गुजर ऐसे लोगों के पास से हुआ जिनके सामने हंडिये में पका हुआ उम्दा ताजा अच्छा किस्म का गोश्त रखा हुआ था, और दूसरी जानिब कुछ खराब गंदा बदबूदार कच्चा गोश्त सड़ा हुआ रखा हुआ था। लेकिन वो क्या करते थे कि वो लोग अच्छे पाकीजा हलाल गोश्त को छोड़कर सड़ा हुआ गोश्त खाते थे। जिब्रील अमीन ने अर्ज किया कि या रसूलल्लाह ये वो शख्स है जिसके पास हलाल बीवियां मौजूद थी मगर अपनी हलाल बीवी को छोड़कर हराम औरतों के पास, खबीस औरतों के पास जाया करता था, और ऐसी औरतें भी थी जिनके पास हलाल शोहर थे लेकिन हलाल शोहर को छोड़ करके गैर मर्दों से ताल्लुकात रखा करते थे। ये उनको सजा दी जा रही है, ये उनको सजा दी जा रही है। और फरमाया शबे मेराज मेरे आका ने जिनाकारों का अजाब का मंजर ये भी देखा। फरमाया कुछ औरतें जो छातियों से और कुछ पांव से लटकी हुई थी, बताया गया कि ये वो औरतें हैं जो जिना करती थी और नाजायज औलाद पैदा करती थी। जिना की सजा खुदा की कसम बहुत सख्त है, बहुत सख्त है, बल्कि एक रिवायत में ये भी आता है कि जिना बदकारी करने वाले
एक आग का तंदूर था जिसमें नंगे मर्द नंगी औरतें थी, उसमें आग भड़क रही थी। वो चीखते थे, चिल्लाते थे, शोर मचाते थे, बाहर निकलने की कोशिश करते, मगर आग उन्हें अपने लपेट में ले लेती। बताया गया कि वो बदनसीब लोग हैं जो जिनाकारी बदकारी दुनिया में किया करते थे। ये मर्द है, ये औरतें हैं, आज इन्हें ये सजा दी जा रही। आग के तंदूर में उन्हें छोक दिया गया और बुरी तरह आग की लपेट में वो झुलस रहे। अल्लाह अल्लाह, बस हमें इस गुनाह से हमेशा महफूज रखना। सूद खोरों का अजाब हमारे माशरे में, जना भी आम है, सूद भी आम है, वालदैन की नाफरमानी भी आम है, नमाज कजा करना भी आम है। ये मैं चीदा चीदा सिर्फ वो सजाएं बता रहा हूँ जो बहुत ज्यादा हमारे माशरे में आम है, पाई जाती है, ताकि हम बचे, तौबा करें, देख रास्ते पर कायम हो। शोबुल ईमान की रवायत है, हजरत समुरा रिवायत करते हदीस पाक को मेरे आका ने फरमाया, शबे मेराज मैंने देखा एक आदमी को जो नहर में तैरते हुए पत्थर निकल रहा है। जिब्रील अमीन ने कहा कि या रसूलल्लाह ये सूद खोर है, इसे ये सजा दी जा रही है। दूसरी हदीस पाक इब्ने माजा किताब तिजारत, हजरत अबू हुरैरा रदिल्लाहु अन्हु से रवायत है, मेरे आका इस्लाम ने फरमाया कि शबे मेराज मैंने देखा कुछ लोगों को कि जिनके पेट मकानों की तरह बड़े बड़े हैं, जिस तरह मकान होते हैं वैसे उनके पेट हैं, और उनके पेट में बड़े बड़े सांप बिच्छू दौड़ते हैं जो पेट के बाहर से नजर आ रहे हैं। जिब्रील अमीन ने कहा कि या रसूलल्लाह ये बदनसीब दुनिया में सूद खाते थे, लोगों का माल नाहक लेते थे, उसको खाते थे, वही दुनिया का माल जो सूद की शक्ल में लेते थे, कयामत के दिन ये सांप बिच्छू बनकर इनके पेटों में डाल दिया जाएगा, इन्हें डसेंगे, चीखेंगे, चिल्लाएंगे, लेकिन इनकी चीख पुकार सुनने वाला कोई ना होगा। ये सजा दी जाएगी उन बदनसीबों को जो दुनिया में सूद का लेन देन किया करते थे। आज बेशुमार लोग हैं, बेशुमार जो सूदी कारोबार करते हैं, सूद खाते हैं, सूद लेते हैं, सूद देते हैं। अल्लाह हमारे हाल ज़ार पर रहम फरमाए। और सुनो, गाना भी बहुत ज्यादा आम है ना, हमारे जवान लड़के लड़कियां घरों में गाने, बाजारों में गाने, कारों में गाने, दुकानों पे गाने, हर जगह गाने, मोबाइल फोन में गाने, जहां बैठे गाने बाजे। सुनो, गाने बाजे करने वाले लोगों का अंजाम क्या होगा? हुजूर ने फरमाया शबे मेराज मैंने देखा कि आग की बेड़ियों में कुछ लोगों को बांध दिया गया है, आग की बेड़ियों में कैद कर दिया गया है, उनके मुंह खुले हैं और उनके पेटों से आग के शोले निकल रहे हैं। अल्लाह पर अल्लाह अकबर, उनके पेटों से आग के शोले निकल रहे हैं। जिब्रील अमीन ने कहा या रसूलल्लाह ये वो लोग हैं जो दुनिया में नाजायज गाने बाजे किया करते थे, गाने गाते थे, गाने सुनते थे, गाने बजाते थे। गाने सुनने वालों के लिए वईद हदीस पाक में आई है, पिघला हुआ खौलता हुआ शीशा इनके कानों में उड़ेरा जाएगा। मुसलमानों खुदा रा अपने मोबाइल में गाने बाजे न रखें, घरों में न चलाएं, गाने बाजे सुनने से सच्ची तौबा करें, इसका अजाब बहुत सख्त है, बहुत सख्त है। इसी तरह वो जो औरतें बनाव सिंगार करके गैर मर्दों को दिखाती हैं, हमारे घर की जवान बेटियां हम गौर करें, शादियों में जाती हैं, किसी फंक्शन में जाती हैं, स्कूल पढ़ने के लिए जाती हैं, कॉलेज जाती हैं, बाजारों में जाती हैं, उनकी पोजीशन क्या होती है, कितना मेकअप करके, कितना बन संवर करके वो जाती हैं। बाप भी देखता होता है, माँ भी देखती होती है, जवान भाई भी देखता होता है, मेरी बहन इस हाल में जा रही है बेपर्दगी के साथ, बालों को खोलकर, सीने खोल करके, चुस्त बारीक लिबास पहन करके, फैशनेबल होकर के, बनाओ सिगार करके जाती है। उन औरतों का हाल सुनें, और अपने घर की औरतों को, अपनी बच्चियों को, अपनी बहनों को अगर इस पोजीशन में बेपर्दगी के साथ बाहर निकलती हैं, उन्हें सख्ती के साथ मना करें, ये आपकी जिम्मेदारी है, वरना ये तो कयामत के दिन जहन्नम में जाएंगी और तुम्हें भी लेकर के जाएगी। सुनो इनका अंजाम क्या है, मेरे आका फरमाते हैं शबे मेराज मैंने देखा कुछ औरतों को जिनकी सूरतें बिगाड़ दी गई हैं, सूरतें बिगाड़ दी गई हैं और उनके जिस्म भी
कोल तार की तरह सियाह हो गया है। कोल तार कहते हैं डामर को, आपने देखा होगा रोड बनता ना काला काला, जो रोड के ऊपर लगाया जाता है उसको कोल तार बोलते हैं। दुनिया में अपने जिस्म की नुमाइश करने वाली ये औरतें कयामत के दिन इनके जिस्म पर डामर बिछा दिया जाएगा, कोल तार की तरह सियाह कर दिया जाएगा, और इनकी सूरतें जो आज हुस्न जमाल की पैकर बन करके गैर मर्दों को दिखाती है अपने जीरत को, इनकी सूरतें बिगाड़ दी जाएंगी, मस्त कर दी जाएंगी। जिब्रील अमीन ने कहा या रसूल अल्लाह ये वो बदनसीब औरतें हैं जो बालों को रंगीन करती और अल्लाह ताला की बनाई हुई सूरतें बिगाड़ दिया करती थी। आज मेकअप करती हैं औरतें, आज वो अबरू बनाती है, नाजायज अबरू बनाना, फिर क्या क्या फैशन के लिए करती है, बाल कटाती है, अबरू बनाती है, ये सारी चीजें औरतें करती हैं, जबकि जो चीजें बनाव श्रृंगार की करती हैं औरतें, इसमें से बहुत सारी सूरतें नाजायज और हराम है। ये सूरतों को बिगाड़ना है तो कयामत के दिन इनको ये अजाब दिया जाएगा, जो आपने सुना, जो आपने सुना। इसी तरीके से जो लोग गीबत करते हैं, गीबत चुगलखोरी बुराई ये भी हमारे माशरे में कम नहीं है, बहुत ज्यादा आम है। जहां बैठे गीबत, उनकी गीबत, उनकी बुराई, उनकी आयब जोई, नमाज पढ़ कर के निकले तो गीबत, जहां बैठे चार दोस्त मिले वो तो वैसा है, वो तो वैसा, वो तो वैसा, मुसलमानों की गीबत का हाल और अंजाम क्या है ये सुने। मेरे आका सलाम फरमाते हैं, मुस्नदुल हारिस किताबुल ईमान की रिवायत है, शबे मेराज मेरा गुजर कुछ ऐसे लोगों के पास से हुआ जिन पर कुछ अफराद मुकर्रर थे, उनमें से बाज अफराद उन लोगों के जबड़े यानी मुंह खोले हुए थे और बाद दूसरे अफराद उनका गोश्त काटते और खून के साथ ही उनका गोश्त उन्हीं की मुंह में दाखिल कर देते। जिब्रील अमीन ने कहा कि या रसूलल्लाह यो बदनसीब लोग हैं जिन्हें ये सजा दी जा रही है, ये दुनिया में लोगों की गीबतें किया करते थे, लोगों के ऐब जोई किया करते थे। दूसरी हदीस मुस्नद इमाम अहमद की हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास से रवायत है, हुजूर फरमाते हैं कि शबे मेराज मैंने जहन्नम में देखा तो वहां कुछ ऐसे लोग नजर आए जो मुर्दार खा रहे थे। बताया गया कि वो लोग हैं जो गोश्त खाते थे, यानी मुर्दार का गोश्त खाते थे, यानी गीबत किया करते थे। शुअबुल ईमान की रवायत शबे मेराज हुजूर अलैहिस्सलाम कुछ ऐसी औरतों और मर्दों के पास से गुजरे जो अपनी छातियों के साथ लटक रहे थे। बताया गया ये वो बदनसीब लोग हैं जो मुंह पर आयब लगाने वाले और पीठ के पीछे मुसलमानों की बुराई करने वाले थे। इसी तरह एक और अजाब गीबत का अबू दाऊद किताबुल अदब, हुजूर ने फरमाया शबे मेराज ऐसे लोगों के पास से गुजर हुआ जो अपने चेहरे और अपने सीनों को तांबे के नाखूनों से खुजा रहे थे। तांबे के नाखून जो नुकीले थे खुजाते थे और इस तरीके से वो जख्मी होते थे। बताया गया कि ये वो बदनसीब लोग हैं जो दुनिया में लोगों की गीबत करते उनकी आबरू रेजी करते थे। दर हकीकत खुजली का अजाब उन पर मुसल्लत किया जाएगा, उनके नाखून तांबे के और नहायती नोकीले तेज धार दार की तरह हो जाएंगे। जब खुजली बर्दाश्त न होगी उन्हीं नाखूनों से अपने जिस्म को खुजलाएंगे तो फिर उनके जिस्म से खून बहेंगे, उनके जिस्म जख्मी हो जाएंगे। इस तरीके से उन्हें अजाब दिया जाएगा। यह गीबत करने वालों का अजाब है, ऐब जोई करने वालों का अजाब है, अजाब है मुसलमानों की आबरू रेजी करने वालों का अजाब है जो उन्हें इस तरह से दिया जाएगा। प्यारे आप देख रहे हैं कैसे कैसे अजाबात का सिलसिला है और किस तरीके से लोगों को अजाब कयामत के दिन दिया जाएगा। इसी तरीके से जो लोग बखील होते हैं, मालदार होने के बावजूद अपने मालों की सही तरीके से जकात नहीं निकालते, उनका हाल भी कयामत के दिन मेरे आका ने मुलाहजा फरमाया कि मैंने आग की हथकड़ियों में मुकज्जिद मर्द और औरतें देखी जिनकी पेशानियां सियाह हो चुकी थी और सांप उनके गले का तौक बने हुए थे। वही माल दुनिया में जिसकी जकात नहीं दी गई
वही माल सांप बनकर उनके गले में दाखिल हो जाएगा और उनके जबड़े को पकड़कर डसेगा और कहेगा अना मालुका अना कंजुका, मैं तेरा माल हूँ, तेरा खजाना हूँ, जिस माल की तूने जकात नहीं दी थी, अल्लाह के राह में खर्च ना किया था, जबकि अल्लाह उसके रसूल का हुक्म था, जकात फर्ज थी, लेकिन तूने जकात देने में बुख्ल किया, ये अजाब उन्हें कयामत के दिन दिया जाएगा। बताओ प्यारे कितना सख्त तरीन अजाब है। मेरे आका ने फरमाया कि कयामत के दिन मैंने सबसे ज्यादा जहन्नम में औरतों को देखा। हुजूर फरमाते हैं कि मैंने ऐसी औरतें भी देखी जिनके पांव जबान से मिले हुए थे और पिस्तान पेशानियों से मिला हुआ था। बताया गया कि ये औरतें हैं जो अच्छी मदरसे इख्तियार नहीं करती और ना अच्छी तरह वजू करती थी, नापाक कपड़े, नापाक जिस्म वाली औरतें हैं, हत्ता कि जनाबत और हैज का गुस्ल भी नहीं करती थी, और इसी तरीके से वो नापाक रहती थी, नमाज रोजा में सुस्ती किया करती थी। ये सजा उनको दी गई, उनके पांव उनकी जबान से मिला दिया गया, उनकी पिस्तान उनकी पेशानियों से मिला दी गई और जहन्नम की सजा इस तरह उन्हें मिली रही है और जहन्नम में इस तरीके से वो जल रही है। मुसलमानों कितना सख्त तरीन अजाब है कयामत का, महशर का, कितना सख्त तरीन अजाब है इन जुर्मों का। अब ये चंद आपने सुना, हम इसके जिम्ने में अपनी जात पर गौर करें कि जो कुछ यहां बताया गया, अगर हमारे अंदर इनमें से कोई खराबी है, कोई गुनाह है, जो हमने सुना आज सजा अजाब, अगर कोई गुनाह है तो चाहिए कि हम बिला ताखीर अब मोहलत ना मांगे तौबा करने के लिए, बगैर ताखीर के। आज बड़ी रात है, महबूब व महब की मुलाकात की रात है, सच्ची सच्ची पक्की अल्लाह की बारगाह में तौबा कर ले, अल्लाह हमारी तौबा कबूल फरमा लेगा और हमें जो है ना बख्श देगा। आखिरी बात आप सुन ले, इमाम गजाली अपने एक शागिर्द को नसीहत करते हुए फरमाते हैं कि ऐ प्यारे बेटे, इल्म के बगैर अमल पागलपन और दीवानगी है। बाद लोग वजीफे खींचते रहते हैं, इल्म हासिल नहीं करना, सही पढ़ रहे हैं गलत पढ़ रहे हैं, वजीफे भी वजीफे, इल्म से कोसों दूर है, जाहिले मुतलक है, जैसे तैसे आता वजीफे खींचते, लेकिन इल्म सीखने की जहमत गवारा नहीं करते। सुनो इमाम गजाली क्या फरमाते हैं, इल्म से दूर भागने वालों, फरमाया इल्म के बगैर अमल पागलपन और दीवानगी है और अमल बगैर इल्म के मुमकिन नहीं है, क्योंकि बगैर इल्म के जो अमल करता है वो अमल कोई फायदा उसे नहीं देता है। जो इल्म आज तुझे गुनाहों से दूर ना कर सका और अल्लाह ताला की इताअत का शौक पैदा ना कर सका, बता कयामत के दिन वो तुझे जहन्नम की भड़कती हुई आग से कैसे बचा सकेगा। अगर आज तूने नेक अमल ना किया और गुजरे हुए वक्त का तदारुक ना किया तो कयामत के दिन तेरी एक ही पुकार होगी, फरजना नामल सालिहन इन्ना मुकिनून, अल्लाह तू हमें वापस दुनिया में भेज दे, हमें यकीन हो गया अब हम नेक अमल ही करके दुनिया से आएंगे। तो जवाब मिलेगा नादान, तू अभी तो दुनिया से आ रहा, तुझे भेजा तो गया था, बता तूने क्या किया, तूने क्या किया, फिर दोबारा हमें दुनिया में आ करके नेक अमल करने का मौका ना मिलेगा। इमाम गजाली फरमाते इंसान रूह में हिम्मत पैदा कर, अपने नफ्स के खिलाफ जिहाद कर और मौत को अपने करीब तर जान, क्योंकि तेरी मंजिल कब्र है, तुझे जल्द ही वहां जाना है, कब्रिस्तान वाले हर लम्हा तेरा इंतजार कर रहे हैं, तो कब उनके पास पहुंचेगा। खबरदार खबरदार, डर इस बात से कि बगैर ज्यादा राह लिए तू कहीं कब्र में उतर ना जाए, कब्र में उनके पास पहुंच ना जाए। इमाम गजाली फरमाते हैं कि इंसान कल कयामत के दिन तुझे ये कहना पड़े कि मालिक दोबारा भेज, और जबकि दोबारा तुझे ना भेजा जाएगा, आज तेरे पास मौका है अमल कर ले। हजरत इमाम हसन बसरी अपने एक चाहने वाले के जनाजे में गए और उसको दफन करने के बाद कब्र के करीब खड़े हो गए, लोग जाने लगे दफन करके मुर्दे को। इमाम हसन बसरी ने लोगों को मुखातब करके कहा, लोगों जरा ठहर जाओ, चंद लम्हे मेरी बात सुन लो, दो बात तुमसे करनी है। लोगों ने सोचा अल्लाह का बहुत बड़ा वली है,
वक्त का वली है, कोई कीमती बात कहना होगा, लोग आपके करीब आकर के खड़े हो गए। इमाम हसन बसरी ने फरमाया कि लोगों जरा मुझे ये बताओ, ये वो शख्स जिसको तूने अभी कब्र में दफन किया है, बताओ ये कब्र में गया है, अगर इससे कहा जाए कि चल तो दुनिया में कुछ अमल कर ले तो दुनिया में आने के बाद क्या करेगा। का लोगों बताओ अगर इसको मोहलत मिल जाए दुनिया में आने की तो आने के बाद क्या करेगा। लोगों ने कहा कि जब ये दुनिया में आ जाएगा इसको मोहलत मिल जाएगी तो एक ही अमल करेगा, अपना सर सजदे में रख करके रब्बे कायनात को राजी करेगा, अपना सर सजदे में रख कर अपने रब को राजी करेगा। इमाम हसन बसरी ने फरमाया कि पक्की बात है, सच्ची बात, यही अमल करेगा। कहा हाँ, इसके सिवा क्या अमल करेगा, चूंकि इसने देख लिया ना कब्र की सख्तियां। इमाम हसन बसरी फरमाते कि लोगों अब तो ये अपने कब्र से उठ करके नहीं आ सकता है सजदा करने के लिए, इबादत करने के लिए, नेक अमल करने के लिए, लेकिन अभी तुम कब्र में नहीं गए, तुम्हारे पास वक्त है, लिहाजा तुम ये हसरत करो कि हमें कब्र में, कब्र से वापस दुनिया में भेजा जाए, इससे कबल ही आज तुम कब्र में नहीं गए, दुनिया में हो, अमल करने की जगह पर हो। लोगों तुम आज अपने रब की बारगाह में ऐसा सजदा कर लो और सजदा करके रब को राजी कर लो कि तुम्हारा रब तुमसे खुश हो जाए और कब्र तुम्हारी जन्नत का बाग बन जाए। लोगों अब वक्त नहीं है, सबसे पहली चीज नमाज, नमाज, नमाज। मेरे आका फरमाते हैं मैंने दोजख की आग और होलनाकियों को नहायत सख्त पाया, हत्ता कि सख्त पत्थर और लोहा भी जहन्नम की सख्ती को बर्दाश्त नहीं कर सकते। हुजूर फरमाते हैं, हुजूर फरमाते मैंने उनमें खौफनाक चीजें देखी, उनके देखने से मेरे ज़ईफ और कमजोर उम्मतियों की वजह से मुझे घबराहट हुई, मैंने देखा उन अजाबों में मुब्तला अक्सर औरतें थी, फिर दारोगा जहन्नम ने जहन्नम का दरवाजा बंद कर लिया। अब मेरे आका गमकीन हो गए कि अगर मेरे उम्मती इस जहन्नम में गए तो उनका क्या बनेगा। लोगों, लोगों, मेरे मुस्तफा आपकी इतनी फिक्र करते हैं, आप हुजूर की आंखों की ठंडक नहीं देंगे क्या। आखिर में मेरे आका जब हुजूर की विसाल का वक्त था, सरकार दुनिया से जाते जाते हुजूर अपनी जबान मुबारक से कह गए कि लोगों मेरी दो बातें याद रखना, कभी बुत भूलना, इसको छोड़ना मत, दो चीजें तुम्हें ताकीद करके जाता हूँ। आखिरी वक्त ऐन जब मेरे आका दुनिया से जा रहे थे फरमाया एक तो नमाज, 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 इसको कभी मत छोड़ना, पकड़े रहना, और दूसरी कि कमजोर दो चीजें तुम्हारे पास, एक औरतें हैं तुम्हारी, एक गुलाम है, इन पर कभी जुर्म ना करना, इनके साथ शफ़क़त करना। जितना हुजूर ने ताकीद की है आज उतना ही ज्यादा हम उससे गफलत करते हैं, बिलखसूस नमाज कजा करने सच्ची तौबा करें और तमाम आमाल जो बुरे हैं उनसे तौबा करें। आज की शब तौबा इस्तिग़फ़ार की रात है, अभी इंशाअल्लाह हम जिक्र भी करेंगे, दुआ भी करेंगे और अल्लाह की बारगाह में अपने गुनाहों सच्ची तौबा करेंगे, नमाजों की पाबंदी करें, शरीयत और सुन्नत पर अमल करें, यही हमारे लिए निजात की राह है, अल्लाह उसके रसूल को खुश करने वाली चीजें यही हैं। जितने लोग आज की महफिल में बैठे ये अहद करके उठे अब से इंशाअल्लाह हमारी कोई नमाज कजा नहीं होगी इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल। अल्लाह पाक इन तमाम नसीहतों पर हमें अमल की तौफीक अता फरमाए और जो कुछ अजाब का तस्करा सुना अल्लाह हमें उन अजाबों से महफूज फरमाए और जहन्नम में ले जाने वाले हर अमल से हमें बचने की तौफीक अता फरमाए। आमीन बिजाह नबील करीम। आप बैठे रहे, इंशाअल्लाह आप जिक्र हो